अरे कहाँ ट्रक चलाकर टाइम वेस्ट कर रहा है, घर पे परिवार वेट कर रहा है, जा उनका ख्याल रख। क्या लगता है ये? देखिए, ये जो बताया कि रोज़ खाने वाला चिकन मटन, तो हमारे हिंदू धर्म के नाते तो हमारा मंगलवार बृहस्पतिवार ये सब देखना पड़ता है। सिर्फ हम लोग वो संडे को खाते हैं, और अगर ऐसा हुआ तो बुधवार को खाते हैं, शनिवार को भी नहीं खाते हैं। सही, तो ये सब चीज़ हम लोग देख के चलना पड़ता है कि किस दिन खाना चाहिए, किस दिन नहीं खाना चाहिए, ये चीज़ है।